तो हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं इस कीबोर्ड का। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है इस बॉक्स में। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये असल में एक लैब केयर का है। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है बॉक्स में, देख ही सकते हैं लैब केयर का है। और ये इसमें USB कीबोर्ड है और E9 मल्टीमीडिया कीबोर्ड इसका मॉडल है। और देखते हैं क्या क्या फीचर है इसमें हम देख लीजिए। हमको ज़्यादा पढ़ने का शौक़ नहीं है, इसलिए आप लोग खुद पढ़ लीजिए। हाँ, इसको रोक के यहीं पर पॉज करके पढ़ लीजिएगा अगर पढ़ने का शौक़ है तो। और कुछ खास नहीं लिखा है इस देख लीजिए बॉक्स में, कुछ खास नहीं लिखा है, सब वही है, फ़ोटो दे दिया है। तो चलिए इसको खोलते हैं यहीं पे। पैकेजिंग बहुत अच्छे से हुआ है, देख सकते हैं। इसको पैक करने का तरीका भी अलग है और यहीं पर हम लोग का कीबोर्ड खुल जाता है। तो देखते हैं कीबोर्ड कैसा है और इसका बटन सब किस टाइप से काम करता है। तो जैसा कि देख सकते हैं ये असल में एक USB कीबोर्ड है, जैसा कि नॉर्मल होता है, पर कुछ कुछ अलग टाइप के भी आते हैं, तो इसलिए मैंने दिखा दिया। और मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ कैमरा को ताकि आप लोग को बहुत अच्छे से और दिख सके। इसमें एक की आप लोग को स्पेशल दिया गया है, जैसा कि इसके डब्बे में भी बताया गया है, देख सकते हैं एक की स्पेशल दिया गया है। तो ये है। और ऊपर में भी आप लोगों को कुछ कुछ बटन मिलते हैं, तो मैं दिखाता हूँ कौन कौन से बटन्स हैं। देख सकते हैं स्क्रीन पे कि कौन कौन से बटन है। वीडियो को पॉज करके आराम से देख लीजिएगा कि सारे हैं ना। ऐसा तो सारे होंगे ही, क्योंकि ये कंपनी वैसा भी लोकल कंपनी है, पर उसका मतलब ये भी नहीं है कि अजीब सा कंपनी हो, कुछ भी दे दे प्राइस। तो अगर मैं कोई बटन दबाता हूँ तो मुझे फील अच्छा आता है। इसमें साउंड का आवाज़ भी आता है, जैसे मैकेनिकल कीबोर्ड में आता है ना, उस टाइप का आता है, पर हम लोग उससे कंपेयर नहीं कर सकते। पर तभी भी देखा जाए तो ये कीबोर्ड अच्छा है, हम लोग कुछ भी टाइप कर सकते हैं आराम से। और आप लोग को एक और चीज़ मिलता है, अगर हम लोग इसके पीछे तरफ देखें, यहाँ पर बहुत सारे स्क्रू हैं, इसको हम लोग चाहे तो खोल सकते हैं। और इसमें एक और अच्छी कमाल की बात है कि आप लोग को ये मिलता है, इसको हम लोग उठा सकते हैं। देखिए, इसके कारण हम लोग अगर रखेंगे तो थोड़ी ऊंचाई हम लोग को मिल जाएगा, जिससे हम लोग को जब टाइपिंग करेंगे कुछ भी तो उतना हाथ में दर्द नहीं होगा। और ये है लैब केयर का कीबोर्ड। अगर आप लोगों को ख़रीदना है तो आप लोग ख़रीद सकते हैं, मैं लिंक नहीं दूंगा क्योंकि मैं इसको स्पॉन्सर नहीं किया हूँ। अगर कोई कंपनी वाले मुझे कहते हैं स्पॉन्सर करने के लिए तब मैं दे दूँगा लिंक। और आप लोग अगर अपना फ़ोन में भी यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि मैं फ़ोन के लिए लिया हूँ यूज़ करने के लिए, तो एक तो OTG केबल ख़रीद लीजिए, इस टाइप का छोटा सा, तार वाला मत खरीदिएगा, इस टाइप का केबल खरीदिएगा तो आप लोगों को ज़्यादा दिन चलेगा। और ये आप लोगों को सस्ता में भी मिल जाता है, 30 रुपये तरफ में। ये USB से माइक्रो USB तक का है, तो ये आप लोगों को 30 रुपये में मिल जाएगा, कहीं भी जाइए ख़रीद सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल में। और भी मैं बहुत सारे कंटेंट लाऊंगा, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और सब्सक्राइब कर दिया तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिए। क्या अच्छा लगा अगर आप लोग कुछ और चीज़ का अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं या कुछ भी देखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। ठीक, अब इस वीडियो के लिए इतना ही। ओके, बाय।